कोई तो रहम करो बाबा। तुम्हारे पास ही आ रहा हूं। इतनी मिल्की खड़ी। आपको भीख मांगने की जरूरत नहीं है। कोई भला इंसान आपको आईफोन देकर चला गया और कम से कम इस आईफोन की कीमत लाख या 1.5 लाख रुपए होगी। आपको अच्छे खासे पैसे मिल जाएंगे। आप एक जबरदस्त टैलेंट है। कॉन्ग्रेचुलेशंस। आज के टाइम में तुम जैसा मददगार लड़का ढूंढना बहुत मुश्किल है। इसलिए तुम्हें जॉब मिलती है, तुम दोनों यहां से निकलो।